एक दिन एक तोता और उसका छोटा बच्चा गर्मी से परेशान होकर जंगल में पानी ढूंढ रहे थे। तभी उन्हें एक सूखी जगह मिलती है और दोनों मिलकर वहां गड्ढा खोदने लगते हैं। खोदते खोदते अचानक जमीन के अंदर से एक चमकती हुई बोतल निकलती है। जैसे ही तोता बोतल खोलता है, डाम एक बड़ा जादुई जिन बाहर आता है। जिन मुस्कुराकर कहता है, मैं तुम्हारी एक इच्छा पूरी करूंगा। तोता तुरंत बोलता है, हमें पानी और ठंडी जगह चाहिए। तभी जिन अपनी जादू की छड़ी घुमाता है और वहां एक सुनहरी झील, ठंडी हवा और एक सुंदर पेड़ वाला घर बना देता।